अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, दिस इज़ अहमद लतीफ़ गुमान। तो यहाँ पे मेरे पास एक ऑल इन वन सिस्टम पड़ा हुआ है डेल का। ये है, इसका मॉडल की बात की जाए तो ये है ऑप्टीप्लेक्स 7460 AIO 0 सीरीज़ है ये। और यहाँ पे इसके कुछ ये मिनिस्ट्री का, इसलिए उसी से रिलेटेड है इसकी कुछ इन्फॉर्मेशन। ये सिस्टम कुछ इस तरह से दिखता है। ये 24 इंच का है, डेल है, ऑल इन वन है। तो हम इसमें अपग्रेड करने जा रहे थे इसकी हार्ड ड्राइव को, तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करता चलूँ कि हमने हार्ड ड्राइव मंगाई है SSD। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे है सॉलिड स्टेट ड्राइव है ये SU650 और ये है 512 GB की। तो ये हम अपग्रेड करने जा रहे हैं इसके साथ। इसमें ऑलरेडी जो है वो है HDD है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो सबसे पहले इसको ओपन करना पड़ेगा। इसका लॉक होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप इसको पुश करेंगे ऊपर की तरफ तो ये इसकी माउंट जो है वो निकल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे इसका जो लॉक है इसको पुश करके ओपन करेंगे तो ये ओपन हो जाएगी। अब ये इसमें जो है ये है HDD ड्राइव है, ये भी सारी ऐसे ही ओपन हो जाएगी। तो लीजिए वो हमने निकाल ली है। ये 1 TB की थी, ये रही। ये हमने निकाल रहे हैं, ये अनबॉक्स कर रहे हैं इसको। ये थी 500 और ये 1 TB की थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे 1 TB लिखा हुआ है। ये तोशिबा की थी, तोशिबा कॉर्पोरेशन, मेड इन फिलिपाइन है ये। तो अब ये है साटा। ये देखिए कुछ इस तरह से देखिए कि बहुत लाइट वेट होती है ये देख सकते हैं। 2.5 साटा और SSD SU650 मेड इन चाइना। अब इसको सेम उसी जगह पे हम रखेंगे, इसकी जो कवरिंग करेंगे इसकी। और इसको वापस वहीं पे रखेंगे और पुश कर देंगे। तो ये सिंपल सा काम था, ये रिप्लेस हो चुकी है। अब इसका जो कवर है वो फिर से लगा देंगे। यहाँ पे ये लॉक हो चुकी है। अब इसकी बैक माउंट जो थी वो वहीं पे लगा देंगे। तो लीजिए इसकी जो हार्ड ड्राइव है वो रिप्लेस हो चुकी है डेल ऑल इन वन की। इसका मॉडल आप फिर से एक दफ़ा देख लीजिए, ये है ऑप्टीप्लेक्स 7460। यहाँ पे इसकी पूरी डिटेल, सीरियल नंबर वगैरह लिखा हुआ है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो की समझ आ चुकी होगी। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। फ़ी अमान अल्लाह एंड अल्लाह हाफिज़।